आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही अफेक्टेड मेडिसिन जो कि न्यूबॉर्न बेबीज़ में बलगम वाली खांसी के लिए और सांस में प्रॉब्लम के लिए बहुत ज़्यादा अफेक्टेड है। इसके सिर्फ 2 ड्रॉप्स बच्चों को इस बीमारी में बहुत इजीली रिलीफ देते हैं। बच्चे वॉमिटिंग के ज़रिए रेशा जो है वो सारा निकाल के बाहर फेंक देते हैं। मैंने इसको ख़ुद अपने बेटे के पे इस्तेमाल किया जब उसको बहुत ज़्यादा कफ़ और खांसी हो गई, बहुत ज़्यादा कफ़ और रेशा हो गया था। इसको पिलाने से वो इजीली इस बीमारी से निकल सका है। ये ड्रॉप्स की फॉर्म में है और बच्चों को पिलाना भी इसको कोई मुश्किल नहीं है। 2 ड्रॉप्स इसके मॉर्निंग में और 2 ड्रॉप्स इसके इवनिंग में देने हैं और इसकी प्राइस भी कोई इतनी ज़्यादा नहीं है, हर इंसान की नॉर्मल रेंज में है।